आयशा चाहिए हो तो आप ले लो हम वर्ल्ड हेवर चैंपियन वो भी ले लो वो भी चाहिए वो ले लो साले पीछे से हमला करके और ये बेल्ट मेरे पास जन्म ने ले ली हाँ सात जन्मों तक नहीं हरा सकता और शर्म कर बेल्ट टांग के कंधे में यहाँ पे ऐसा सब्जियाँ ये फ्रूट फ्राट लेता फिर रहा है कुछ तो शर्म कर इज्जत कर इस बेल्ट की और यहाँ घर यहाँ रख के आता इसको घर पे ओए आराम ज़्यादे मेरे बेल्ट के बारे में बोलने की हिम्मत मत कर ठीक है कैसे मिली होगी बेल्ट ये बेल्ट मेरी है तेरी औकात नहीं है मेरे बेल्ट के बहुत मारूंगा इतना मारूंगा तुझे भागो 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 भ